ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇਖਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਸਮਰਾ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪਸੰਦੀਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪ੍ਰਾਈਮ ਚਰਚਾ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਕਸਰ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਸਿਹਰਦ ਸੱਚਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵਿਦਵਤਾ ਤੋਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤਜਰਬੇ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਸਿੱਖ ਸਕੀਏ। ਉਸੇ ਲੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਧਨਾ ਜੀ ਓਸ਼ੋ ਆਸ਼ਰਮ ਪੂਨੇ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਓਸ਼ੋ ਦੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ, ਓਸ਼ੋ ਦਾ ਮਿਸ਼ਨ ਅੱਜ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਓਸ਼ੋ ਨਾਓ, ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਹੁਣ ਓਸ਼ੋ ਦੇ ਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਟੈਕਨੀਕਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਓਸ਼ੋ ਨੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਧਨਾ ਜੀ ਆਪ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਘੁੰਮ ਫਿਰ ਕੇ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ BC ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ 3 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਕੈਂਪ ਲਗਾਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦਾ 1 ਦਿਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਨਵਾਂ ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਮਿਲਿਆ। ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਥਾਂ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਕੈਂਪ ਲੱਗਿਆ, 50 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਧਨਾ ਜੀ ਨੂੰ ਜੀਓ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਆਪ ਜੀ ਦਾ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਧੰਨਵਾਦ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਾਧਨਾ ਜੀ, ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸੀ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸ਼ੋਅ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਜੀ। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪੱਕੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪੂਨੇ ਹੀ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਆਸ਼ਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੂਨਾ ਰਹਿ, ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਾਰਾ ਦਿਨ? ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਰਾ ਦਿਨ? ਵਾਪਰੇ, ਵਹਾਂ ਇਤਨਾ ਕਾਮ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਕਾਮ ਜੋ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਧਿਆਨ ਹੈ, ਤੋ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਹਮ ਕਾਮ ਅਲੱਗ ਕਰਤੇ ਹੈ ਫਿਰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਮੇ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਉਸਕੋ ਵਰਕ ਐਜ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਕਹਿਤੇ ਹੈ ਜੀ, ਜੋ ਉਸ ਨੇ ਖਾਸ ਬਣਾਇਆ ਹੁਆ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਹਤੇ ਕਿ ਆਪ ਜੋ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਕੀ ਸਫਾਈ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਜਬ ਤੱਕ ਆਪਕੇ ਰੋਜ਼ ਕੇ ਜੀਵਨ ਮੇ ਨਹੀਂ ਝਲਕਤੀ ਤਬ ਤੱਕ ਉਹ ਬੇਕਾਰ ਹੈ। ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਕੋ ਧਿਆਨ ਕੋ ਇੱਕ ਤਰਫ ਰੱਖਤੇ ਹੈ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕੋ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਰੱਖਤੇ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ, ਦੋਨੋਂ ਕਾ ਮੇਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਤਾ। ਤੋ ਉਸ ਨੇ ਕਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰਾ ਕਾਮ ਕਾਜ ਮੇ ਦੋ ਤਿਹਾਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਮਾਰੀ ਕਾਮ ਮੇ ਬੀਤੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਸਮੇ ਆਪ ਤਨਾਵ ਸੇ ਜੀਏਂਗੇ ਤੋ ਫਿਰ ਆਪਕੋ ਸ਼ਾਂਤੀ ਕਹਾਂ ਮਿਲੇਗੀ। ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਹਮ ਲੋਕ ਜੋ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਉਸਕੋ ਕਾਰਯ ਧਿਆਨ, ਮਤਲਬ ਵਰਕ ਐਜ਼ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ। ਤੋ ਹਮ ਕਾਮ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਵਹਾਂ ਪੇ, ਧਿਆਨ ਵੀ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਅਬ ਆਪਕਾ ਸਵਾਲ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਦਿਨ ਭਰ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਤੋ ਵੋ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀਯ ਓਸ਼ੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਹੈ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਰਿਜ਼ੋਰਟ, ਜਹਾਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸੇ 120 ਦੇਸ਼ੋਂ ਕੇ ਲੋਕ ਆਤੇ ਹੈ ਪੂਰੇ ਸਾਲ ਭਰ। ਅੱਛਾ, ਵਹਾਂ ਪੇ ਸਿਰਫ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਵਹਾਂ ਧਿਆਨ ਕੇ ਕਿਤਨੇ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਯੋਗ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਵਹਾਂ ਓਸ਼ੋ ਮਲਟੀਵਰਸਿਟੀ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਵਹਾਂ ਸੈਸ਼ਨਸ ਵਗੈਰਾ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਕੇ ਲੋਕ ਆਤੇ ਉਨਕੋ ਹਮ ਦਿਖਾਤੇ ਹੈ। ਤੋ ਇਤਨੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਕਾਮ ਜਬ ਆਪ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ 24 ਘੰਟੇ ਵੀ ਕਮ ਪੜਤੇ ਹੈ ਹਮੇ। ਸੋ ਆਸ਼ਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਨ ਲਓ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਦੇਖਣ ਵਾਲਾ ਹੀ ਵਾਂਟਸ ਟੂ ਗੋ ਦੇਅਰ, ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ, ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਕੀ ਹੈ? ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਬਹੁਤ ਸਿੰਪਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜੋ ਵੀ ਵਹਾਂ ਆਤਾ ਹੈ ਉਸਕਾ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੋਤਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਮੇ ਉਸਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੋ, ਔਰ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਨਏ ਲੋਕੋਂ ਕੇ ਲੀਏ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਸਾ ਕਾਰਯਕ੍ਰਮ ਹੈ ਜਿਸਕੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਵੈਲਕਮ ਆਵਰ। ਅੱਛਾ, ਵੈਲਕਮ ਆਵਰ ਮੇ ਜੋ ਬੇਸਿਕ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਰਿਜ਼ੋਰਟ ਕੀ, ਔਰ ਜੋ ਬੇਸਿਕ ਧਿਆਨ ਪ੍ਰਯੋਗ ਹੈ ਜੈਸੇ ਓਸ਼ੋ ਡਾਇਨਾਮਿਕ, ਓਸ਼ੋ ਕੁੰਡਲੀਨੀ, ਔਰ ਈਵਨਿੰਗ ਮੀਟਿੰਗ, ਤਿੰਨ ਕੀ ਉਨਕੋ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰਯੋਗ ਕੀਏ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਰਿਜ਼ੋਰਟ ਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੀ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਵੋ ਅੰਦਰ ਆਉਣਾ ਆ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਸਾ ਗੇਟ ਪਾਸ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੋ ਉਹਨੇ ਹਰ ਦਿਨ ਨਿਕਾਲਣਾ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਬਸ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਵੋ ਅੰਦਰ ਆ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਅੰਦਰ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਰਹਿਣ ਦੇ ਲਈ ਥਾਂ ਰੂਮ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ 9 ਵਜੇ ਆ ਕਰਨਾ, 9 ਵਜੇ ਆ ਕਰਨਾ, 9 ਵਜੇ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਉਠਾਉਣੇ ਹੋ, 2 o'clock ਇਨ ਦਾ ਮੋਰਨਿੰਗ ਕਿਆ ਕਰੇਂਗੇ 2 ਵਜੇ ਉੱਠ ਕਰ? ਪਹਿਲਾ ਧਿਆਨ ਹਮਾਰਾ ਜੋ ਓਸ਼ੋ ਡਾਇਨਾਮਿਕ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਵੋ 6 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਤਾ ਹੈ, 6 ਸੇ 7, ਤੋ ਵੋ ਤੋ ਓਸ਼ੋ ਕੇ ਪੂਰੇ ਕਾਮ ਕੀ ਉਨਕੇ ਵਿਜਨ ਕੀ ਬੁਨਿਆਦ ਹੈ। ਤੋ ਜੋ ਨਏ ਲੋਕ ਆਤੇ ਹੈ ਉਨ੍ਹੇ ਤੋ ਵੋ ਕਰਨਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਵਹਾਂ ਜੋ ਕਾਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਵਹੀ ਲੋਕ ਚਾਹੇ ਤੋ ਵੋ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਤੋ ਇੱਕ ਤੋ ਹਮਾਰਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਭਵਯ ਆਡੀਟੋਰੀਅਮ ਹੈ ਜਿਸਮੇ 5,000 ਲੋਕ ਇੱਕ ਸਾਥ ਧਿਆਨ, ਹਾਂ ਵੋ ਓਸ਼ੋ ਕਾ ਵਿਜਨ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਾ ਉਹਨੇ ਨਏ ਮਨੁਸ਼ ਕੇ ਲੀਏ ਆਧੁਨਿਕ ਮਨੁਸ਼ ਕੇ ਲੀਏ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਐਸੀ ਇੱਕ ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਜਗ੍ਹਾ ਹੋ ਜੋ ਪਿਰਾਮਿਡ ਕੇ ਆਕਾਰ ਕੀ ਹੋ, ਅਭੀ ਹਮ ਉਸਕੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਦੇਖੇਂਗੇ, ਵਿਜੂਅਲਸ ਤੋ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਚਲੇਗਾ, ਉਸ ਪਿਰਾਮਿਡ ਕੇ ਆਕਾਰ ਮੇ ਏਅਰ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਇਸਮੇ ਕੈਸੇ ਲੋਕ ਬੈਠ ਕੇ ਧਿਆਨ ਕਰ ਸਕੇ। ਤੋ ਉਹਨੇ 5,000 ਲੋਕੋਂ ਕੇ ਲਈ ਵੋ ਬਨਵਾਇਆ ਹੈ। ਤੋ ਵਹਾਂ ਪਰ
जो मेन ओशो की ध्यान विधियाँ वो सुबह 6 बजे से लेकर रात 9 बजे तक होती हैं, तो लगभग 6-7 ध्यान प्रयोग वहाँ पे होते हैं। उसके अलावा जहाँ पे ओशो रहते थे वहाँ पे वो च्वांगसू नाम का ऑडिटोरियम है, वहाँ पर और जैसे थेरेपीज़ हैं ओशो ने बनाई, मेडिटेटिव थेरेपीज़, फिर छोटे जो ध्यान प्रयोग व्यस्त लोगों के लिए ध्यान मेडिटेशन फॉर बिजी पीपल, ये सब होते हैं वहाँ पे। वो रात के समय होते हैं, दिन में भी होते हैं। उसके अलावा ओशो मल्टीवर्सिटी, मतलब ओशो की आप उसे यूनिवर्सिटी कह सकते हैं कि एजुकेशन, शिक्षा कैसी होनी चाहिए जी। इसका जो उनका विजन है कि वो मल्टी डायमेंशनल हो, आपके आपके बीइंग के जितने भी हिस्से हैं, जैसे शरीर है, फिर भाव है जी, जी। फिर बुद्धि है, फिर इंद्रियां है, और आपका आपकी आत्मिकता है, इस सब की एजुकेशन कैसी हो, इसका उनका जो विजन है वो वहाँ पे कारगर होता है। तो कई तरह के, बाकी लोग, हम लोग ऑफिस में काम करते हैं तो कई लेवल्स पे वहाँ काम हो रहे हैं। वाओ जी, इतना बहुत वड्डी तुसी सानू पिक्चर दिखाई जी, जी। कि एडा वड्डा सिस्टम हैगा जी। सो एको ही आश्रम हैगा जी इस वेले जां होर वखरे थावां ते भी आश्रम है? इतना बड़े पैमाने पे तो एक ही है। अच्छा। जो कि हेडक्वार्टर्स है ओशो के पूरे काम का, और छोटे बड़े तो कई तरह के हैं, लगभग 700 सेंटर्स होंगे। कितने लोग फुल टाइम रहते हैं वहां पर, लाइक यू, यू आर देयर फॉर फुल टाइम? या ये ओशो का ना बड़ा एक अनूठा विजन है, तो वो कहते हैं कि जो पुराना जो हमारा ख्याल था ना कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर वहीं जाके रहो, अब वही हमारी देखभाल करे आखिर तक, ये ओशो का विजन नहीं है। अच्छा। वो कहते हैं कि ये जो इससे मेडिटेशन रिजॉर्ट आश्रम नहीं है। ओके। तो ऐसा नहीं कि आप आपका दिवाला निकल गया, आप घर से झगड़ा करके चले गए और संसार को छोड़ दिया, या आपका लव मैरिज है या लव ब्रेक हो गया, तो भगोड़ों के लिए नहीं है वो। वो उनके लिए है जिनके पास सब कुछ है लेकिन वो ध्यान सीखना चाहते हैं, कुछ देना चाहते हैं, तो इसलिए वो कहते हैं कि लोग आते जाते रहें। अच्छा। हाँ, यहाँ कुछ दिन आए, सीखें, और जो सीखा है उसका एप्लीकेशन वो अपनी ज़िंदगी में करें। तो ऐसा ऐसे लोग बहुत ज़्यादा हैं जो आते हैं, कुछ महीने रहते हैं, काम करते हैं और फिर वापस जाते हैं। कुछ थोड़े से हैं हमारे जैसे जो वहाँ पे हमेशा रहते हैं, लेकिन हम भी, जैसे मैं अब कनाडा आई हूँ तो हम भी पूरी दुनिया में घूमते रहते हैं और ओशो का मैसेज, उसका प्रसार करते रहते हैं, तो बड़ी फ्लूइड, एक फ्लोइंग ऐसी वो जगह है। इन्ना वड्डा सिस्टम से जितना दस्या 5000 बंदे दे बैठने लिए एक एसी हॉल आ, होर बहुत इन्ना वड्डा एक संस्था हैगी है, इन्ना खर्चा भी होएगा जी? जी हाँ। ओदे लिए फिर जिहड़े लोग उत्थे जांदे आ दे हैव टू पे? एग्जैक्टली, हम लोग भी जो वहाँ काम करते हैं हम भी पे करते हैं। ओके। ओशो का मैं बताऊँ उल्टा, जो उलट बांसी कहते हैं ना, पानी लग गई आग, माछी चढ़ गई रूख, ये ओशो का सिस्टम है। तो पुराना है था कि हम सब हम बिल्कुल सब कुछ छोड़ के गए, तुम हमारी देखभाल करो, ऐसा नहीं है। आप पैसे कमाओ बाहर और जितना आपके पास आपकी क्षमता है खर्च करने हो तो वहाँ पे आइए आप। जब ख़त्म हो जाएंगे तो वापस दुनिया में जाइए। तो इसलिए कोई ऐसे नहीं आते कि जो ये मेडिटेशन जो रिजॉर्ट है उसी के ऊपर डिपेंडेंट हो, या जिनकी कोई कैपेसिटी ना हो, सीखने की क्षमता ना हो, वैसे लोग नहीं आ सकते। तो इसलिए हम लोग भी, जो सभी लोग काम करते हैं, ओशो का क्या कहना है कि वहाँ रिजॉर्ट से तुम कुछ लो मत, उसको तुम दो, देने का भाव हो, और जितना आप देंगे उतनी वो जगह विकसित होगी, जितना आप उसे लेने की कोशिश करेंगे उतनी वो कमज़ोर होगी। तो इस ख्याल के, इस विजन के तहत हम सभी लोग वहाँ देते हैं। सो आफ्टर 28 ईयर्स जहाँ इस दुनिया तो गया नू, ओशो नू 28 साल हो गए, 28 साल बाद अज जिहड़ा आश्रम आ जां रिजोर्ट आ किहड़ी थां ते खड़ा, तुसीं कित्थे सोचदे हो? उसके बाद तो 300 गुना ज़्यादा विकास हुआ है। अच्छा। जो कि भविष्यवाणी ओशो ने की थी, ही हैड प्रेडिक्टेड कि मेरे जाने के बाद, मेरे फिजिकल शरीर छोड़ने के बाद मेरा काम बहुत बढ़ेगा और मैं हवाओं पे सवार हो जाऊंगा। क्या बात है। हाँ, शरीर के कारण वो नहीं हो पा रहा था, उनकी शरीर जैसे एक रास्ते में आ रहा था, तो उन्होंने वो शरीर छोड़ दिया और उन्होंने कहा कि मेरा काम पूरी दुनिया में फैल जाएगा और आई विल बी ऑन द विंड, और वैसा ही हुआ है। पूरी दुनिया में आज आप यकीन नहीं करेंगे, 64 लैंग्वेजेस में
64 भाषाओं में ओशो की किताबें उपलब्ध हैं, और कुछ मैं डिटेल्स भी लाई हूँ कि जैसे amazon.com पर ओशो की पुस्तकें हैं, फिर उनके वीडियोस, उनके ऑडियो, और आजकल तो टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ गई है, ई बुक्स हैं, ऑडियो बुक्स हैं, फिर हमारा ओशो टाइम्स इंटरनेशनल है, इसके ज़रिए पूरी दुनिया में ओशो फैल रहे हैं। तो जो मैंने कहा ना कि 120 देशों के लोग यही तो पढ़ के आते हैं, चाइनीज़ अपनी भाषा में पढ़ रहे हैं, रशियन अपनी भाषा में पढ़ रहे हैं, स्पेनिश लोग अपनी भाषा में, तमिल, तेलुगु, पंजाबी, सब अपनी अपनी भाषा में ओशो को पढ़कर फिर यहाँ आ रहे हैं पूना में। साधना जी, पिछले दिन जो तुम कैंप लाया सीगा, मैं भी वो अटेंड किया, एक दिन मैंने सुभाग मिलया जी। असी सोचते हैं जो असी साधना लफज सुनते हैं सानू लगता कि अपने शरीर को तंग करके दुखी होकर रब न मिलना, पर थोड़े जिहड़ा वो सैशन सीगा जिहड़ा मैं भी अटेंड किया, कुंडलनी बारे मैं बड़ा कुछ पढ़िया सुनिया पहला जी, पर थोड़ी कुंडलनी तो बिल्कुल वक्री है। अच्छा, क्योंकि जिहड़ा कुंडलनी का एक घंटा सीगा उहदे विच तुसीं सब तो पहला कहा कि तुसीं हमिंग साउंड जिहड़ी प्ले कीती आ, उस तो बाद तुसीं कहा कि हुण तुसीं नचो, तां सानू लगता सी असीं तां मैडिटेशन करना आ, तुसीं सानू नचण लई कह रहे हो, फिर तुसीं सानू कहा तुसीं बस बैठ जाओ कुछ नहीं करना, जस्ट सिटिंग जी, फिर तुसीं कहा हुण पै जाओ तुसीं, है ना, फिर वह कुंडलनी किस तरह ओपन होएगी? ओके, आपको कैसा लगा ये सब करके? इट्स सो नाइस, आई एंजॉय इट। वही तो ध्यान है। आपको आनंद मिले, कुंडलनी जगे का ना जगे ये सवाल नहीं है, आपको आनंद और शांति कैसे मिले, बिल्कुल ये ध्यान का मकसद है। अब आप जो हमिंग कह रहे हैं, आप दो ध्यान को मिक्स कर रहे हैं इसमें। ओके, आपने दो मेडिटेशंस किए, एक तो ओशो नाद ब्रह्मा ध्यान। ओके, जी जी जी, जो हमिंग से आपको जो आनंद आया ना, वो नाद ब्रह्मा था। ओके, थोड़ा सा बताओ उसके बारे में। श्योर श्योर जी, तो वो बैठने का ध्यान है। अब ओशो ने ध्यान करने के लिए कई पगडंडियां चुनी हैं। ओके, जो उसका राजपथ है, हाईवे है, वो तो है विटनेसिंग, साक्षी भाव। लेकिन साक्षी भाव तक पहुंचना आसान नहीं है हम लोगों के लिए, तो साक्षी भाव पहुंचने के लिए कोई नाद के द्वारा जाए, कोई डांस के द्वारा जाए, कोई ब्रीदिंग के द्वारा पहुंच सकता है, कोई है तो शांत बैठ के पहुंच सकता है, या रेचन से पहुंच सकता है। तो ये सारे रास्ते हैं। तो आप, अच्छा हुआ कि दो रास्ते आपने देख लिए, उस पर आप चल भी गए। तो हमिंग का जो है वो साउंड का मेडिटेशन है। तो उसमें क्या होता है कि जैसे आप बैठ गए और आपने हमिंग शुरू की, अब आप बैठे हैं और तो ये भौरे की गुंजार की तरह आप अपने ही भीतर रम गए, मानो अपने ही भीतर अपने नाद में डूब गए। तो 30 मिनट तक ये ऐसे हमिंग करनी है। उससे क्या होता है कि आपका शरीर और मन, जो आम तौर पे एक दूसरे से क्लेश कलह में रहते हैं, पति पत्नी की तरह जीते हैं, शरीर कहीं जा रहा है, मन कहीं जा रहा, वो सारे इकट्ठे हो जाते हैं और एक हार्मनी, एक संवाद पैदा होता है। तो आपका ना पूरा शरीर जैसे वाइब्रेशन से, ऊर्जा से भर जाता। दूसरे चरण में वो जो वाइब्रेशन है उनको बहुत आहिस्ता इस तरह करके आप पूरे अस्तित्व में बांटते हैं। ओके, हाँ, ये भी आपने किया है। सो गिविंग, गिविंग एंड देन रिसीविंग, जी जी, या ये है दूसरा चरण। जी, और तीसरे चरण में फिर आप शांति से बैठ जाते हैं। तो ये आपने किया था, वो हमिंग मेडिटेशन है। जी जी, फिर जो आप कुंडलिनी का कह रहे हैं वो है ओशो कुंडलिनी मेडिटेशन। अब कुंडलिनी शब्द जो है वो है योगा का, जी, है ना, लेकिन ओशो ने जो उसको अर्थ दिया है, जो मीनिंग दी है, वो है बायो एनर्जी। ओके, कुंडलिनी मतलब, कुंडल मतलब कॉइल, जो गोल गोल आकार के साथ जैसे सांप बैठता है, जी जी, उस तरह बैठना। ये जो कॉइल एनर्जी है वो आपके रीढ़ के नीचे, आखिरी हड्डी के नीचे, वहां पे एनर्जी हमारी दबी रहती है। हम सबके अंदर वो है, लेकिन वो हमने कभी जगाया नहीं उसको। उस जगाने का जो उपाय है वो है, वो जो हमने किया, आपने शेकिंग किया, ट्रेमलिंग, हम अभी दिखाएंगे उसका वीडियो, तो पता चलेगा। तो उसका म्यूजिक भी पता ओशो ने तैयार करवाया। क्या बात है, हाँ, उन्होंने सुपरवाइज किया कि कैसा होना चाहिए। जी, जी। तो वो जो
कुंडलिनी की शेकिंग है वो उसको कहते हैं गिव डांस टू द कुंडलिनी। ओके हाँ, तो जब आप उसके ऊपर ऐसे सर चोट करेंगी तो वो जो ऊर्जा है वो जाग उठती है, वो कुंडलिनी है। तो उसमें पहले तो चरण में ऊर्जा को जगाना है, दूसरे चरण में ऊर्जा को डांस करने देना है। ओके है ना, वही वो डांस आपको याद आ रहा है। तीसरे चरण में आप या तो खड़े रहें या बैठ जाएं और शांति से जो भी है उसका विटनेस करें, और चौथे चरण में लेट जाना है। तो जो मैंने आपसे कहा कि कई रास्ते उसने बनाए, उसमें से एक रास्ता है कुंडलिनी का, दूसरा रास्ता है नाद ब्रह्म का, इस तरह कई उन्होंने ध्यान की विधियां बनाई। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਜਾਂ ਸੁਣੋਗੇ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਕਸ਼ੀ ਭਾਵ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਵਿਟਨੈਸ ਦੀ। ਇਹ ਕੀ ਆ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਿਓ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਵਿਟਨੈਸ ਹੋਣਾ। ਸਮਥਿੰਗ ਹੈਪਨਿੰਗ ਟੂ ਮੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਵਿਕਟਮ ਹੋਊਂਗਾ ਨਾ ਕਿ ਵਿਟਨੈਸ ਹੋਊਂਗਾ। ਓਕੇ, ਅੱਛਾ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਸਭੀ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਹੈ ਇਹ, क्योंकि विटनेस जो हमें शब्द पता है वो सिर्फ कोर्ट में अदालतों में यूज होता है। जी जी जी, जी कि अपने विटनेस को कोई गवाह था, विटनेस है उसको ले आओ। जी जी, ये जो विटनेस है हमारे अंदर दो तल हैं, एक है करने वाला और एक है देखने वाला। ओके, हम करने में इतने उलझे हुए हैं कि देखने वाले को देख ही नहीं पाते। ओके, है ना। जी जी जी, अब जैसे आप मेरे से बात कर रहे हैं, आपको पता है कि आप बात कर रहे हैं? पता ही है जी, मैं कर रहे हैं। हाँ, आपको पता है आपका शरीर यहाँ बैठा हुआ है? बिल्कुल जी। आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? बिल्कुल जी। किसको सुनाई दे रही? मुझे। वो कौन है जो बोल रहा है? आपका हाथ है, वो आप है, पूरा ही पैकेज है जी। पैकेज नहीं है, आपका जो हाथ है हिल रहा है, आपकी जी, आपके होंठ हिल रहे हैं, वो आप हैं क्या? देख रहे हैं ना? जी हाँ। जी बिल्कुल, अंदर आप महसूस कर रहे हैं कि हमारा वार्तालाप हो रहा है। तो ये किसे महसूस हो रहा है? बेबी, मेरे माइंड को। माइंड को नहीं है, वही साक्षी है। अच्छी, तो एक एक कदम अगर आप पीछे हटते जाएं, आपके जो हमारे कई तल है जीने के, ओके, शरीर है, मन है, भाव है, श्वास है, विचार है, इंद्रियां है, ये सारे एक साथ काम कर रहे हैं। लेकिन इनके काम करने के बावजूद कोई अंदर है जो जानता है कि ये सब हो रहा है, राइट? ओके, या हाँ, जैसे कैमरा है, सब देख रहा क्या हो रहा है यहाँ पे। हाँ जी, हाँ जी। इसको दर्पण की, आईने की उपमा दी जाती है। ओके, आईने के आगे पूरा पूरा संसार घूम रहा है, आईना नहीं घूमता। हाँ, आईने में सब दिखाई देता है, वो जो आईना है आपके अंदर वो साक्षी है। सो विटनेस तो वो तो फिर हर हर बंदे दे अंदर हैगा। बिल्कुल बिल्कुल है, बिल्कुल। पर तुसी उनू जगाना चाहने हैं या उनू लबना चाहने हैं, की जी उसको जगाने के लिए सारी विधियां हैं। तो ये जो सारे सक्रिय ध्यान प्रयोग उसो ने की है ना, कि जैसे आपकी ऊर्जा शरीर के साथ बहुत ज्यादा चिपकी हुई है, जुड़ी हुई है, उस ऊर्जा को वो अलग करते हैं ध्यान डांस के द्वारा, करते हैं साउंड के द्वारा, ब्रीदिंग के द्वारा, ताकि जो एक एक जीव हो गया सारा ना, एक उसको अलग करे वो। अलग होने पर वो ऊर्जा फिर अंदर जाती है। ये बड़ा साइंटिफिक प्रयोग है, जो उसो के ध्यान प्रयोग है, गहरा साइंस है और कुछ भी नहीं है उसमें। ओके, हाँ, तो इसलिए वो श्रद्धा करने को या बिलीफ की बात नहीं करते, या कि ईश्वर ईश्वर हो ना हो क्या फर्क पड़ता है, आपको ऊर्जा जगानी है, हो कि ना हो, है ना। तो कोई भी, अब इसमें क्यों जाते हैं आप, ये तो आपने रास्ता भटक गए फिर। हो ना हो बेचारा हमें क्या फर्क पड़ता है, जहाँ भी है वो। तो अगर आप ऊर्जा को जगाते हैं तो उस ऊर्जा का प्रयोग करके आप अंदर प्रवेश कर सकते हैं। आपकी बुद्धि से आप अंदर नहीं प्रवेश कर सकते, है ना, बुद्धि सिर्फ सोचती है बिल्कुल बाहर की तरफ। हाँ जी, हाँ जी। आपके भाव से भी आप अंदर नहीं प्रवेश कर सकते हैं, क्योंकि भाव है तूफान की तरह बाहर चलते हैं। बुद्धि तो मतलब हैगा जी मेरे थॉट्स, जी जो विचार बनते हैं। जी जी, मैं कोई चीज देखना, रिएक्ट करना, अपने एक अपनी सोच बनाना। हाँ। तुसी गल कर रहे हो भाव दी, जेड़ा मेरे अंदर हृदय है जी, जो फील करदा। हाँ जी, हाँ उदे ते फोकस करना, वो भी आप नहीं है। अच्छा जी। देखिए आसमान है, आसमान क्या है, है कि नहीं है? है भी नहीं भी, एग्जैक्टली। तो वो जो आसमान है उसके आसपास, उसके ऊपर सारे बादल आ रहे हैं, जा रहे हैं, सितारे हैं, गैलेक्सीज हैं, तूफान आ रहे हैं, सूरज है, चांद है, अंधेरा है, लेकिन आसमान वो सब नहीं है। आसमान के अंदर सब हो रहा है। ऐसे ही एक आसमान हमारे अंदर है,
उस आकाश की, आपके अंतर आकाश की याद दिलाने के लिए सारे ध्यान है। क्या बात है जी। सो वो जो मैनू ये लग रहा है कि तुसी असीं न्यू कमर सीगे जी, तुसी सानू बेसिक करा रहे सी भाई, फर्स्ट टाइम आए ने, इन्हां नू सिंपल जिहा दस दो कुछ जी। पर जदों आफ्टर लाइक 20 ईयर फिर भी सेम थिंग नहीं? तो ये तो सीढ़ियाँ हैं चलने की, जैसे बच्चे को हम पहले किंडरगार्टन में डालते हैं स्कूल में, फिर प्राइमरी, फिर मिडिल, फिर कॉलेज एजुकेशन, तो ऐसे ध्यान की भी सीढ़ियाँ हैं। तो सक्रिय ध्यान जो है वो सीढ़ी है, पहली सीढ़ी। वो अगर आपने हासिल कर ली, आपके भीतर रेचन है, जो रिलैक्सेशन है वो सारा आ गया आपके अंदर, तो फिर आप आगे हैं मेडिटेटिव थेरेपीज जो ओशो ने खुद बनाई है, जैसे नोमाइन है, ओशो नोमाइंड है, ओशो मिस्टिक रोज है, ये सारी पांच हैं। तो जो उन्होंने बनाई कि जो प्राइमरी पास हो गया, चल भैया तू मिडिल क्लास में चला जा, है ना, तो वो इसमें दोनों चीज़ें हैं उनकी थेरेपीज में। पहले तो रेचन है पहले चरण में, कभी विचारों का होगा, कभी भावों का, और दूसरा चरण है वो साक्षी भाव का है। तो वो जो साक्षी भाव एक एक घंटा चलता है वो, तो आपने ग्रेजुएट कर ले। उसके बाद क्या, उसके बाद भी आप ऐसी स्थिति में पहुंच जाएंगे कि 24 घंटे आप साक्षी भाव में होंगे, फिर आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। क्या बात है। समय हो गया जी ब्रेक का, ब्रेक तो बाद वापस आने हैं। नो माइंड, उत्थे कुछ टी शर्ट मैं देखी उस प्रोग्राम के सारिया तो लिखे सी नो माइंड, नो माइंड की भी गल करांगे, छोटी ब्रेक होने वापस। ब्रेक तो बाद एक बार फिर आप जी स्वागत है जी। मेरे नाल अमृत साधना जी, अज ओशो की विचारधारा फिलोसफी उद्दे गलबात हो रही है जी। जिमें किसी पहला ब्रेक तो गल कर रहे कि एक कैंप लग गया बीसी दे विच, मैं एक दिन उस कैंप में ज्वाइन किया, बड़ी रमणीक थान पर पहाड़ों के एक दरिया के कंढे एक बड़ा सोहना रिजोर्ट, वो पंजाह शरीर कैंप सीगा, तो बड़ी शांति, एटमोसफीयर भी उदा का सी, म्यूजिक उस तरह का सी, सो बहुत चंगा लग्या मैनू, खुद में भी बहुत वधिया लग्या। साधना जी उस कैंप के ना बार बुक्स पईयां सी ओशो जी दियां, उहदे नाल इक टी शर्ट्स पईयां सी जी, उहनां दे उपर सारिआं दे पिछे लिखिआ सीगा नो माइंड जी। माइंड तो बिना फिर असीं कहिंदे आ जिहदा माइंड ही है नहीं गा फिर तो बंदा ही है नहीं गा जी। नो माइंड की है जी। ओके, मैंने अभी थेरेपीज का जिक्र किया था जी जी, ओशो मेडिटेटिव थेरेपीज, तो पांच तरह की थेरेपीज हैं जो ओशो ने बनाई हैं। तो उसमें नो माइंड जो है वो उनकी मेडिटेटिव थेरेपी का नाम है, वहाँ से लिया गया था। तो एक है ओशो नो माइंड, एक है ओशो मिस्टिक रोज, फिर एक है ओशो बॉर्न अगेन, हाँ बॉर्न अगेन, बॉर्न अगेन यस, और एक है ओशो रिमाइंडिंग योरसेल्फ ऑफ द फॉरगॉटन लैंग्वेज ऑफ टॉकिंग टू योर बॉडी एंड माइंड, जो उनकी आखिरी उन्होंने बनाई है, और दूसरा है हु इज इन। हाँ, ये पांच थे। अब नाम इनके बड़े अजीब लगते हैं, लेकिन जब आप गहराई में जाएंगे कि ये क्या क्या गजब ढाते हैं आपके शरीर और मन के भीतर, तो आप हैरान हो जाएंगे जी जी। कि एक इंसान इतना कैसे सोच सकता है, और जैसे एक ही डॉक्टर हर तरह की दवा बना दे, ये सुपरमार्केट ओशो ने बनाया, एक ही इंसान के कॉन्शियसनेस से आया है। तो ओशो नो माइंड, नो माइंड आप बिल्कुल सही पूछ रहे हैं कि जब माइंड ही ना रहा तो क्या बचा, है ना। तो नो माइंड मतलब अमन, ये शब्द है जेन का। जेन लोग जो प्रयोग करते हैं, जेन आपने सुना होगा, बुद्धिज्म की एक शाखा है जो जापान में, चीन में पनपी, वो लोग माइंड पे बहुत काम करते थे। जेन में कहीं भी भक्ति, पूजा, अर्चना या गुरु अगर ये सब कुछ भी नहीं है, कोई क्रियाकांड, कोई रिचुअल नहीं है। तो नो माइंड यानी क्या, वो क्या करते थे कि अपने शिष्यों को वो कहते थे माइंड ही सब कुछ है। जैसे गीता में भी कहा गया कि मन एव मनुष्य, कि वह या फिर जन्म और मृत्यु और बंधन का जो एक मूल है वो मन है, मन है जी, है ना जी। तो इसलिए वो जैन गुरु कहते थे कि मन ही तुम्हारा सब कुछ है जो तुम्हें भटकाता है, तो मन का ही नाश कर दो। लेकिन मन का नाश कैसे होगा, क्योंकि हम लोग सब विचारों से बहुत ज़्यादा उसकी गिरफ्त में है। विचार विचार, बुद्धिवादी बुद्धिजीवी लोग हैं, बुद्धि की बहुत पकड़ है। तो वो क्या कहते थे कि इस तरह मन को थका के इस सीमा तक ले आओ कि मन थक के गिर जाएगा, और चूर चूर गिव अप कर दो, चूर चूर हो जाएगा। अब मन कैसे थकेगा, मन को आप कंट्रोल नहीं कर, हाँ जी मन को कंट्रोल फिर मन ने ही करना है जी। नहीं, उसकी थेरेपी बनाई उन्होंने। एक जैसे मैं एक बात बताऊँ,
एक उनको वो कोआन यानी पहेली कहते हैं, ऐसी पहेली जिसका कोई जवाब नहीं है। ओके तो जैसे एक पहेली है कि व्हाट इज द साउंड ऑफ वन हैंड क्लैपिंग। सोचिए आप, देखिए ये हैंड है, इससे आवाज कैसे निकलेगी? कोई साउंड नहीं आएगी। तो वो ये प्रयोग मैंने वहाँ किया था रिजॉर्ट में। अच्छा। जब आप चले आए थे तो उनको मैंने 10 मिनट का टाइम दिया। ओके। 10 मिनट में सब लोग आंख बंद करके बैठे और ऐसे ऐसे कर रहे ट्राइंग टू फाइंड आउट कि कहाँ से कैसे होगा। तो हमने तो 10 मिनट किया, लेकिन वो गुरु शिष्य को बिठा देता है। अच्छा। अपनी कुटिया में जाके बैठ जा और खोज जब तक कि जवाब न मिले। अच्छा। फिर रोज़ गुरु को आके रिपोर्ट भी करनी है। जी जी। फिर वो गुरु पूछेगा क्या मिला जवाब, तो कुछ भी कि जैसे बाँसों में बाँसों से हवा गुजरती है, या फिर बादल गरजते हैं, या फिर सांस लेते हैं, उसमें भी दो हैं, एक हमारा सांस की वो जो नली है जी जी। और सांस है, बादल है, बादल है और उसमें आकाश है, बाँस है उसमें से हवा गुजर रही, दो जी, तो है, दो चीज़ें दे टकराव नाल बन। हाँ जी। तो इसका मतलब है कि एक हाथ की ध्वनि हो ही नहीं सकती, हो नहीं सकती। जब ये उसको पता चले तो वो एकदम मौन और शांत हो जाता है, और जिस दिन वो नहीं आता तब तो गुरु उसके पास पहुंचता है। अच्छा। कि तुझे मिल गया जवाब। ओके। हाँ, तो जब वो पहली इस तरह सुलझाता है कि मन शांत हो जाए, मन गिर जाए कि अब मुझे नहीं खोजना, वो जवाब है। पर जदों असी ओशो बारे पढ़ते हैं जी, उन्होंने किताबां पढ़ते हैं, वह तो कहें कि दुनिया के रहो, पैसे भी कमाओ, इंजॉय करो, जिंदगी हर तरीके ने इंजॉय करो। वो तो माइंड ने ही करना इंजॉय तो जी, तो माइंड में तो तुम फीड कर रहे हो। हाँ। पर माइंड में मारना भी चाहते हो, खिला के मारना चाहते हो। सही बात है। देखिए, दुनिया में दो तरह से रहा जा सकता है जी, एक कर्ता की तरह, नहीं तीन तरह से, एक कर्ता की तरह, भोक्ता की तरह और साक्षी की तरह। ओके। है ना। बिल्कुल। कर्ता मतलब सिर्फ किए जा रहा है, किए जा रहा है, जो बाकी लोग जैसे काम में उलझे हैं। दूसरा है भोक्ता, जो भोक्ता है भावनाओं के तल जी, में जी। तीसरा है साक्षी, जो करता भी है लेकिन भोक्ता नहीं और ना करता है, वो सिर्फ देखता है। ओके। तो आप सब काम करिए एक नाटक की तरह, एक अभिनय की तरह। जैसे जनक थे, राजा जनक, विदेह, उनको विदेह जनक कहते थे जी जी। राजकाज सब किया उन्होंने जी। लेकिन उसमें इन्वॉल्व नहीं हुए, इसलिए फिर उनको अष्टावक्र गुरु मिले और महागीता का जन्म हुआ। जैसे कृष्ण भगवान है जी जी। हाँ, ना तो वो त्यागी है ना तो वो भोगी है, इस दोनों के पार हैं। तो इस तरह भी दुनिया में रहा जा सकता है, खेल की तरह जी जी। मैं कितने पढ़ रहा सीगा जी कि विनोद खन्ना जी ओशो के पास गए जी, तो उन्हें कहा कि मैं शांत नहीं है, मेरा मन नहीं शांत, मेरे को आई गॉट एवरीथिंग, फेमस भी हाँ, मेरे को पैसे ने, सेलिब्रिटी हाँ, पर मेरा मन नहीं शांत। वो कहते सो ईजी, ओशो जी ने कहा कि तो बहुत सौखा है। वो कहते बस फिल्म च कम इदा करो जिमें जिंदगी जिने, तो जिंदगी इस तरह जिमो जिमें फिल्म च कम कर दे। बिल्कुल बिल्कुल, यही तो है, यही नो माइंड, ये पूरा सार है। जिंदगी ऐसे जियो जैसे अभिनय हो, अभिनय ऐसे करो जैसे जिंदगी हो। क्या बात है। हाँ, ये ओशो का सार है, ये हम सबके लिए, सिर्फ विनोद खन्ना के लिए नहीं है, हो सकता है जी, पॉसिबल है, हमने जिया है ऐसे, अभी भी जी रहे हैं। क्या बात है। हाँ, कि जैसे मान लो मैं आपसे बात कर रही हूँ, तो मेरी इतनी एम्बिशन हो कि मैं बेस्ट इंटरव्यू वाले हो जाऊं, आज तक किसी ने नहीं दिया हो ऐसी बात मैं करूं, और मेरा सब जगह नाम हो, मुझे बहुत सारे पैसे मिले, अब ये तो मैं अपनी कब्र खुद खोद रही हूं। ये है ना, गड्ढे में गिरने की मैं अपनी तजवीज़ कर रही हूं। मैं इस तरह भी कर सकती हूं कि आपसे बात करना मुझे अच्छा लगता है, और कितने अच्छे से हम लोग हंसी खुशी बात कर रहे हैं, ये खेल है, हमने खेल लिया, अपने अपने घर चले गए, बस इस तरह भी कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो भी होगा उसमें मैं इन्वॉल्व नहीं होंगी, मतलब पूरी तरह से करूँगी लेकिन उसका कोई असर मेरे अंदर नहीं, मैं लेके नहीं जाऊँगी, तो मेरा मन उसमें उलझेगा नहीं, मैंने मन का उपयोग कर लिया। ओके। खेल हो गया जी जी। अपने घर शांति से, नहीं तो मुझे रात को नींद नहीं आएगी, मैंने अच्छा किया कि बुरा किया, क्या असर हुआ, साम्राज्य क्या सोचेंगे, लोग क्या सोचेंगे, है ना। ये दो तरह से भी काम हो सकता है। तो ध्यान जो है वो एक साक्षी की तरह पूरा खेल खेलने की एक कला है, वो जी कला जी। हम सीखते हैं। सो थोनू लगता जी कि 28 ईयर आफ्टर जी
ਜੋ ਓਸ਼ੋ ਨੇ ਧਿਆਨ ਵਿਧੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਸੀ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹਿਆ ਸੀ, ਉਹ ਅੱਜ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ ਅੱਜ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ 30 ਈਅਰ ਕਾਫੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜੀ। ਅੱਛਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਧਿਆਨ ਵਿਧੀਆਂ ਹੈ ਉਹ ਟਾਈਮਲੈਸ ਹੈ। ਓਕੇ, ਸਮੇਂ ਕੇ ਪਾਰ ਹੈ। 5000 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਜੈਸਾ ਸਾਕਸ਼ੀ ਭਾਵ ਥਾ, ਜੋ ਸ਼ਾਂਤੀ ਥੀ, ਜੋ ਮੌਨ ਥਾ, ਕੀ ਆ ਸ਼ਾਂਤੀ ਅਲਗ ਹੈ? ਆਪ ਸ਼ਾਂਤ ਹੋਗੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਹੋਗੇ ਜੈਸੇ ਬੁੱਧ ਜਾਂ ਮਹਾਵੀਰ ਕੇ ਸਮੇਂ ਲੋਕ ਹੋਏ ਥੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਜੋ ਸਾਕਸ਼ੀ ਭਾਵ ਸੇ ਦੇਖ ਪਾਤੇ ਥੇ, ਉਸਸੇ ਕਿਆ ਆਜ ਕਾ ਸਾਕਸ਼ੀ ਭਾਵ ਅਲਗ ਹੋਗਾ? ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਟਾਈਮ ਕੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਜੋ ਇਟਰਨਲ, ਜੋ ਸ਼ਾਸ਼ਵਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈ, ਉਹ ਸਮੇਂ ਅਤੀਤ ਹੈ। ਤੋ ਹਮ ਮੁਝੇ ਤੋ ਲਗਤਾ ਓਸ਼ੋ ਕਭੀ ਵੀ ਪੁਰਾਣੇ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ। ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਮੇਂ ਕੇ ਪਾਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਇਸ ਲਈ ਤੋ ਆਜ ਜਿਤਨੇ ਬੱਚੇ ਆਤੇ ਹੈ ਸਾਰੇ ਹਮਾਰੇ ਵੋ ਕੈਂਪ ਮੇ 20-25 ਸਾਲ ਕੇ ਲੋਕ ਵੀ ਥੇ, ਔਰ ਇਤਨਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਗਏ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਾ ਕਿ ਓਸ਼ੋ ਸਰੀਰ ਮੇ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਧਰਮ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਸਾਇੰਸ ਹੈ ਵੋ। ਜੈਸੇ ਫਲ ਦੇਖੀਏ, ਫਲ ਖੁਦ ਵੀ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਕਿ ਇਹ ਜੰਗਸਟਰ ਲਈ ਹੈ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਜੰਗ ਐਨਰਜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਰੀਰ ਕਾ ਉਛਲ ਕੁਦ ਕਾਫੀ ਹੈ ਇਸਮੇ। ਯਾ ਅਗਰ ਆਪ ਲਾਈਕ 80 ਈਅਰ ਓਲਡ ਕੋ ਕਹੇਂਗੇ ਕਿ ਨਾਚੋ ਅਬ, ਹਾਂ, ਉਹ ਤੋ ਖੜਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਏਗਾ, ਕੈਸੇ ਨਾਚੇਗਾ? ਕਿਤਨੇ ਈਅਰ ਕਾ? 80। ਆਪ ਕਾ 80 ਹੈ? ਆਪ ਕਿਤਨੇ ਸਾਲ ਕੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਤੋ ਮੈਂ ਤੋ ਬਤਾਈਏ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਕੇ ਨਾਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੋ ਨਾਚ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਤੋ ਨਾਚ ਸਕਦਾ ਹਾਂ। ਤੋ ਆਪ ਕਿਉਂ ਕਿਸੇ ਕੀ ਫਿਕਰ ਕਰਤਾ ਹੈ? ਆਪ ਨਾਚੀਏ, ਆਨੰਦ ਲੀਜੀਏ। ਦੇ ਯੂ ਗੋ, ਦੈਟਸ ਦੈਟਸ ਗੁੱਡ ਵਨ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ਰਮ ਆ ਪੂਨੇ ਆਸ਼ਰਮ, ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਫੂਡ ਮਿਲਦਾ ਇਨਸਾਈਡ, ਇਫ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਕਮ ਇਨ, ਇਸ ਆਲ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਔਰ ਨੋਨ ਵੈਜ ਵੀ ਹੈ? ਕੋਈ ਵਿਸਕੀ ਸਕੋਚ ਇਹ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਆਪ ਧਿਆਨ ਕਰਨੇ ਆ ਰਹੇ ਕਿ ਵਿਸਕੀ ਸਕੋਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ? ਨੋ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਗੇ। ਓਕੇ, ਤੋ ਫੂਡ ਜੋ ਹੈ ਪੂਰਾ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਹੈ। ਓਕੇ, ਔਰ ਔਰਗੈਨਿਕ ਵੀ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਪਕੌੜੇ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਮਿਲਤੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਕਾ ਵੋ ਵੀ ਟੇਸਟ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਐਗਸ ਚਲਤੇ ਹੈ, ਅੰਡੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਜੋ ਅਨਫਰਟੀਲਾਈਜ਼ਡ ਐਗਸ ਹੈ ਉਸਮੇ ਜੀਵ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ। ਤੋ ਓਸ਼ੋ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪ੍ਰੋਟੀਨ ਕੇ ਲੀਏ ਉਤਨਾ ਆਪ ਲੈ ਸਕਤੇ ਹੋ, ਬਾਕੀ ਸਾਰਾ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਹੈ। ਔਰ ਵਿਸਕੀ ਵਗੈਰਾ ਸ਼ਾਇਦ ਮਿਲਤਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੁਝੇ ਉਸਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੋ ਪਾਣੀ ਜਾਣਤੀ ਹੂੰ ਸਿਰਫ। ਸਦਨਾ ਜੀ, ਹਰ ਕੋਈ ਓਸ਼ੋ ਵਰਗੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਮੇਰਾ ਵੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮਹਿੰਗੀ ਘੜੀ ਹੋਵੇ, ਡਾਇਮੰਡ ਰਿੰਗਸ ਹੋਣ, ਅੱਛੀ ਕਾਰ ਹੋ, ਸੋਹਣੇ ਕੱਪੜੇ ਹੋਣ, ਹੀ ਲਿਵ ਲਾਈਕ ਕਿੰਗ। ਸੋ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਡੀਸੈਂਟ ਜਿਉਵਾਂ। ਫਿਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਓਸ਼ੋ ਗਰੀਬਾਂ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਅਮੀਰਾਂ ਲਈ ਸੀ, ਅਮੀਰਾਂ ਦੇ ਮਾਸਟਰ ਸੀ, ਅਮੀਰਾਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਸੀ। ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸੱਚਾਈ ਹੈ? ਦੇਖੀਏ, ਆਪਣੇ ਜੋ ਓਸ਼ੋ ਕਾ ਵਿਵਰਣ ਕੀਆ ਨਾ ਕਿ ਘੜੀਆਂ ਹੈ ਔਰ ਲੰਬੀ ਕਾਰ ਹੈ ਔਰ ਐਸੇ ਐਸੇ ਕੱਪੜੇ ਹੈ, ਇਹ ਤੋ ਆਧਾ ਹੀ ਹੈ ਉਨਕਾ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਅਸਲੀ ਬਾਤ ਤੋ ਉਸਮੇ ਜੋੜੀ ਨਹੀਂ। ਉਨਕਾ ਬੁੱਧਤਵ ਜੀ, ਅੰਦਰ ਸੇ ਬੁੱਧ ਹੈ ਵੋ ਜੀ ਜੀ। ਤੋ ਜੈਸੇ ਜੋ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜੋ ਜੀਵਨ ਜੀਤੇ ਥੇ ਜੀ ਜੀ, ਅੰਦਰ ਸੇ ਯੋਗੀ, ਬਾਹਰ ਸੇ ਭੋਗੀ ਜੀ। ਤੋ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਕਾ ਜੋ ਹੈ, ਉਨਕੀ ਜੋ ਕੰਪੈਸ਼ਨ, ਉਨਕੀ ਕਰੁਣਾ, ਉਨਕਾ ਪ੍ਰੇਮ, ਉਨਕਾ ਜੀਨੀਅਸ, ਉਨਕੀ ਪ੍ਰਤਿਭਾ, ਉਨਕਾ ਬੋਲਨੇ ਕਾ ਔਰ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਨੇ ਕਾ ਢੰਗ, ਇਹ ਤੋ ਆਪਣੇ ਜੋੜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਤੋ ਓਸ਼ੋ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਆਪਕੀ। ਯੈਸ, ਦੈਟਸ ਦਾ ਮੇਨ ਥਿੰਗ। ਇੱਕ ਜ਼ਮਾਨਾ ਐਸਾ ਥਾ ਕਿ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਮੁਨੀਓ ਜੈਸਾ ਜੀਤੇ ਥੇ, ਜਬ ਹਮਨੇ ਦੇਖਾ ਸ਼ੁਰੂ ਸ਼ੁਰੂ ਮੇ, ਸਫੇਦ ਲੁੰਗੀ ਥੀ ਉਨਕੀ ਔਰ ਇੱਕ ਚਾਦਰ ਥੀ, ਜੋ ਮਤਲਬ ਉਨਕੇ ਕੱਪੜੇ ਸਿਲੇ ਹੋਏ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ ਥੇ, ਇਤਨਾ ਸਾਦਗੀ ਸੇ ਵੋ ਜੀਤੇ ਥੇ। ਔਰ ਇਸ ਚਾਦਰ ਲਪੇਟ ਕਰ, ਜੋ ਉਨਕੇ ਹਿੰਦੀ ਪ੍ਰਵਚਨ ਹੈ, ਤਬ ਵੋ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੋਲਤੇ ਥੇ, ਮਤਲਬ ਔਰ ਪਾਲਤੀ ਮਾਰ ਕੇ ਬੈਠਤੇ ਥੇ, ਨਾ ਕੋਈ ਕੁਰਸੀ ਨਾ ਕੁਛ। ਬੋਲਤੇ ਬੋਲਤੇ ਉਨਕੀ ਜੋ ਚਾਦਰ ਹੈ ਵੋ ਸਰਕ ਜਾਤੀ ਥੀ, ਔਰ ਉਨਕਾ ਇਤਨਾ ਚੌੜਾ ਸੀਨਾ ਥਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਵਾਨੀ ਕਰਕੇ ਕਮਾਇਆ ਹੋਇਆ ਥਾ ਸਰੀਰ ਥਾ, ਉਹ ਵੀ ਦਿਖਤਾ, ਤੋ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਸਮੇਂ ਥਾ ਜੀ। ਤੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਓਸ਼ੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਜੀਏ, ਵੋ ਉਨਕਾ ਇੱਕ ਕਾਮ ਕਰਨੇ ਕਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ, ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਉਨਕੋ ਦੇਣਾ ਥਾ, ਜਿਸਕੋ ਆਪ ਕਵੀ ਨੀਰਜ ਕੋ ਜਾਣਤੇ ਹੋਗੇ, ਉਨਕਾ ਨਾਮ ਸੁਣਾ ਹੋਗਾ, ਗੋਪਾਲ ਦਾਸ ਨੀਰਜ, ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਕਵੀ। ਤੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਥੇ ਕਿ ਓਸ਼ੋ ਕਾ ਛਦਮ ਰੂਪ ਹੈ, ਛਿਪਾ ਹੋਇਆ ਰੂਪ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੋ ਜੋ ਉਨਕਾ ਜੋ ਦਰਸ਼ਨ ਹੈ ਵੋ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬਾਹਰ ਕਾ ਐਸ਼ਵਰਿਆ ਔਰ ਭੀਤਰ ਕਾ ਵੀ। ਆਪ ਭੀਤਰ ਸੇ ਅਗਰ ਰਿਚ ਹੈ, ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਬਾਹਰ ਆਪ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਵਰਟੀ ਮੇ ਜੀਏ, ਇਹ ਪੁਰਾਣੀ ਸੋਚ ਥੀ। ਆਜ ਸਾਇੰਸ ਔਰ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਸੇ ਇਤਨਾ ਪੈਸਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਗਰੀਬੀ ਕਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਨ ਕਰਨੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ।
अगर आप गरीबों को, गरीबी को ग्लैमराइज करेंगे, उसको आध्यात्मिक बनाएंगे, तो इस दुनिया से गरीबी कभी नहीं हटेगी। ये विचार है उसके पीछे। जी जी। एक तरफ आप कहते हैं कि लोग गरीबी में, मतलब दरिद्र नारायण, और जो आध्यात्मिक लोग हैं वो सादगी से गरीबी में जिए, तो अगर आदर्श लोगों को आपने गरीबी में जीने के लिए कहा जी। तो आम लोग कैसे फिर वो अमीरी में जी सकते हैं? अमीर की तो निंदा कर दी आपने। बिल्कुल जी। ये तो भोगी है, ये तो पैसे कमाता है। तो अगर आप चाहते हैं कि इस दुनिया से गरीबी मिट जाए, तो हरे अमीरी की बखान करिए, अमीरी को ऊपर उठाए, अमीरी का सम्मान करें। तो ये उनको संदेश देना था, इसलिए वो इस तरह रहे। ओके। तो अगर आप चाहते हैं ओशो की तरह जीना, बहुत अच्छी बात है, तो उनके अंदर जो बुद्ध था उसको भी आप जगाइए, उसके अंदर जो कंपैशन करुणा थी उसको भी आप जगाइए, है ना? तो दोनों का मेल उन्होंने किया है। अच्छा, नाम दे मैं ये दस्यो कि ओशो ने अपने नाम बदले आ, जिवें तुसीं दस्या कि उन्होंने अपना स्वरूप भी बदलते रहे ने, इस तरह उन्होंने नाम भी पहला तो आचारिया तो फिर भगवान तो अखीर चोश, उसका भी कोई मतलब सी? वो जैसा मैं समझती हूँ उनके काम के फेजेस हैं। ओके। वो ऐसे हैं, जैसे मैं उदाहरण देती हूँ कि जैसे स्पेसशिप और अंतरिक्ष हमें यान भेजते हैं, तो वो अलग अलग तलों से गुजरता है। जैसे पृथ्वी के, धरती के ऊपर जो है वो है एटमॉस्फेयर। जी जी। है ना? उसका एक अपना अपनी एक डेंसिटी है, उसके अपने तत्व उसमें होते हैं। उसके बाद है स्ट्रेटोस्फीयर। जी जी। उसके बाद है आयनोस्फीयर। तो जो कोई भी स्पेसशिप जब आप छोड़ते हैं ऊपर आउटर स्पेस में, जी जी। तो हर तल पे वो अपना अपने जो उसका जो इंजन है उसमें जो लगे हुए जो कवच है ना, वो गिराती जाती है। हर स्फीयर में वो अलग हल्की होके फिर वो ऊपर जाती है। जी जी। तो मेरे देखे ओशो के काम के तल हैं ये। आचार्य रजनीश बनकर वो एक तल पे काम कर रहे थे। ओके। तो लगातार वो बुद्धिजीवियों के साथ काम करते हैं, तर्क और बहस और सबको वो उकसाते थे, चाहे पॉलिटिशियन हो, चाहे फिल्म के लोग हो, चाहे लेखक। तो बुद्धिजीवियों के साथ वो वाद विवाद कर रहे थे। उसके बाद 70-71 में भगवान रजनीश बने जी, तो तब उनका आध्यात्मिक काम शुरू हुआ। ओके। प्रगट रूप से कि लोगों को संन्यास देना, और उन्होंने पूरा एक संघ बनाया जी। संन्यास की तरह जैसे आश्रम बनाए। उस तल के लिए उनको वो भूमिका निभानी बहुत ज़रूरी थी जी जी। उनके आध्यात्मिकता की जी। उसके बाद वो उनका चला जब तक वो अमेरिका से वापस ना आए, वो 86 में जी जी। तो 87 के बाद फिर ऐसा हुआ कि उन्होंने देखा, ऐसा उन्होंने कहा है कि भगवान शब्द मैंने जिस तरह लिया था उसका काम पूरा हो गया। अच्छा। तो वो चिपके नहीं थे उससे, सारी दुनिया उनके खिलाफ कि ये कैसा भगवान है, ये कैसा भगवान है। लोग कहते थे कि भगवान क्या आपने ये दुनिया बनाई है? तो ओशो मजाक ये तो बहुत है। तो एक प्रवचन में उन्होंने कहा हाँ मैंने बनाई, लेकिन किसी से कहना मत। सिर्फ तुमसे कह रहा हूँ, क्योंकि दुनिया की हालत देखते हैं लोग मुझे मारेंगे कि ऐसी दुनिया बनाई तूने। तो भगवान शब्द से जितने लोगों को उनको नाराज करना था कर दिया, जितनों को जगाना था, उकसाना था, कर दिया। और वो चाहते थे कोई तो मेरे पास आए और बहस करे कि भगवान का असली अर्थ क्या है। वो जो परंपरागत अर्थ है वो मान के बैठ गए, वो मेरी निंदा करने लगे। फिर उन्होंने भगवान के बहुत सारे अर्थ बताए। भगवान मतलब वो है जिसमें ऐश्वर्य है और वैराग्य भी है। ओके। हाँ, तो उन्होंने वो प्रवचन है, बड़ा सुंदर है अंग्रेजी में। तो लेकिन अब मैं ही इसको छोड़ देता हूँ। ओके। कि इसका काम पूरा हो गया। फिर उन्होंने ओशो शब्द लिया। ओशो शब्द है जापान का जी, जापानी भाषा का। अब ओशो शब्द से ना कोई नाराज हुआ, ना कोई, ना किसी ने उनको भगवान माना। तो गेम है ना, खेल खेलते थे वो, और किसी को पता ही नहीं कि ओशो क्या होता है, क्योंकि जापानी भाषा का है वो जी जी। तो उनके काम के लिए वो उस तल पे ओशो शब्द कारगर रहा, और जिसका उपयोग शरीर छोड़ने के बाद भी उन्होंने कहा कि इसको करते रहना जी है जी जी जी। आप पूछेंगे ओशो क्या है, बड़ा सुंदर अर्थ है। ओशो का मतलब है, उन्होंने कहा है कि ओशो इज अ हीलिंग साउंड। ओके। जैसे आप बहुत शांति से अगर ओशो ओशो इस तरह आप उसका जाप करें, आप उसका अनुभव करें, तो आपके अंदर एकदम शांति छा जाएगी। हाँ, तो ओशो का एक अर्थ वो है। दूसरा अर्थ है कि उसमें दो लेटर्स हैं, एक है ओ, दूसरा है शो। शो जी। ये अर्थ भी ओशो ने दिया है। ओके।
कि ओ मतलब एक्सपेंशन ऑफ कॉन्शियसनेस, आप ओशो का उच्चारण करते ही आपके जैसे चेतना फैल जाएगी, और शा का मतलब है लव एंड ग्रेटिट्यूड, मतलब प्रेम और अनुग्रह। जी जी। तो इन दोनों का जब मिलन होगा आपके अंदर तो वो ओशो है। वाओ। ये नहीं कहा कि मैं ओशो हूँ, अपने को उन्होंने अलग कर लिया, ये उनका काम करने का। हाँ, फिर विटने की। अब आप भी जान गए, देखिए जो ओशो का करिश्मा, बिल्कुल 15 मिनट में जान गए आप विटनेसिंग क्या होती है। तो ये उनका तरीका था। तुसी उन्होंने नाल समा बताया जी, तुसी उन्होंने की मानते हो, भगवान, आचार्य और ओशो? मैं किसी शब्दों में उनको नहीं बांध सकती, क्योंकि हर शब्द के मीनिंग है जी, और हर शब्द एक लोडेड, जिसको कहते हैं ना, बैगेज है वो। जी जी। तो मैं किसी शब्द में नहीं उनको बांध सकती, एक एहसास है जो मेरे अंदर है। क्या बात है जी। सो ओशो दी फिलोसफी नूं अगे ले जाण लई किहड़े किहड़े होर काम हो रहे हैं जी? हुण जिवें तुसीं सिखे वीडियो उन्हां दीआं हैगीआं, ऑडियोज हैगीआं, बुक्स हैगीआं, कोई मैगजीन भी है जिहड़ा मंथली? जी जी। ये बहुत अच्छा सवाल पूछा। ओशो का अपने काम में उनका बहुत ज़्यादा काम पे जोर था। वो काम क्या है कि ओशो की ऑडियो वीडियो, उनके ध्यान की विधियाँ है, वो सारी दुनिया में फैले। आज के मनुष्य को जो आप देखते हैं ना, जो तबाही मची हुई है, सारे दिशाहीन है, सारे आफत में जी रहे हैं, तो उन्होंने कहा जब तक हर आदमी ध्यान न करे तब तक ये दुनिया जी नहीं सकती, बदल नहीं सकती। तो इसके लिए तो उनके शब्द कारगर हैं पहले, तो अच्छा है कि उन्हीं के शब्दों में उनके ऑडियो वीडियो अवेलेबल हैं। जी जी। अब 6,000 उसकी संख्या है। हमारा काम जो ये है कि उनके ऑडियो को क्लीन करके, वीडियो को क्लीन करके, उसको पूरी दुनिया में कैसे फैलाना। जी जी। तो उसकी मैं एक लाई हूँ वो फहरिस्त, वो आपको दूंगी मैं, कि अमेज़ॉन पे उनकी सारी बुक्स हैं और ऑडिबल कंपनी है, उन्होंने उनके आजकल तो ई बुक्स होते हैं, ऑडियो बुक्स होते हैं। इस जरिए उन्होंने कहा कि टेक्नोलॉजी का उपयोग करो। क्या बात। टेक्नोलॉजी जिस तेज़ी से फैल सकती है जी जी। उस तेज़ी से आपकी प्रिंटेड बुक्स नहीं फैल सकते हैं। और उन्होंने कहा कि मैं इसीलिए पैदा हुआ हूँ, मैंने चुना है आज के युग में पैदा होना, ताकि पूरी धरती को मैं घेर सकूँ। क्या बात जी। तो वो तो वैसा है ना, फैलता ही जाने वाला है। सो मैगजीन बारे दस्सो जी। ओशो टाइम्स इंटरनेशनल। अब मैगजीन के बारे में यही सच है कि सारी जो प्रिंटेड मैगजीन वो बंद हो रही है, क्योंकि लोग इंटरनेट पे जा रहे हैं। तो ओशो टाइम्स इंटरनेशनल है, वो इंटरनेशनल मैगजीन है, वो कई भाषाओं में निकलती है। तो उसका भी मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह काम चल रहा है। तो ओशो के सारे विचार छोटे छोटे आर्टिकल बनाकर हम उसको देते हैं। क्या बात है साधना जी, आप जी आए, इनिया चंगिया प्यारिया गल् सू ओशो जी बारे दसिया, उन्होंने मिशन बारे दसिया। आप जी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर भी जो कनेडा आए जरूर साढ़े स्टूडियो के आए। जी जरूर जरूर आऊँगी, बहुत खुशी मिली मैं। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू जी, सत श्रीकाल। सो अज के प्रोग्राम नहीं, अगले हफ्ते एक बखरा प्रोग्राम लैके आप जी ने साझ पावे। तो असी साधना जी ने भी बेनती करा कि सू कुछ वीडियो ओशो जी ने दो जी अपने टीवी पर भी प्ले कर सकी, क्योंकि साढ़े देखने वाले बहुत वीड्डी गिणती है जिहड़े ओशो नूं प्यार करदे आ, उन्हां दी विचारधारा, उन्हां दी फिलोसफी नूं जानना चाहुंदे आ। अज दे प्रोग्राम विच इन्ने, अगले हफ्ते एक वक्खरा प्रोग्राम लैके आप जी नाल सांझ पावांगे। तद तक तुसीं देख रहे हो प्राइम मिनिस्टर टीवी, तुहाडा अपना, तुहाडे लई। सत श्री अकाल।